ନମସ୍କାର ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ସପ୍ତମ ଶ୍ରେଣୀ ବ୍ୟବହାରିକ ଗଣିତର ଭାଗ 1, 2, 3 ଆମେ ଦେଖିଛନ୍ତି। ଏବେ ଦେଖିବା ଭାଗ 4। ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ ଭାଗ 3ରେ କ'ଣ ଚଳନ, ଆଜି ଏଥିରେ ଦେଖିବା କ'ଣ ନା ଯୌଥ ଚଳନ। କ'ଣ ଯୌଥ ମାନେ କ'ଣ ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି? ଏଇ ଶବ୍ଦଟି କେଉଁଠୁ ଆସିଛି ନା ଯୌଥ ପରିବାର, ତା'ମାନେ କ'ଣ ଜଏଣ୍ଟ ଫ୍ୟାମିଲି, ସମସ୍ତେ ମିଶିକି ରହିବେ। ତ ଚଳନ ଗୁଡ଼ିକ ମିଶିକି ରହିଲେ ସେଇଟା ହେଉଛି ଯୌଥ ଚଳନ। ଆମେ ଚଳନ ଜାଣିଛନ୍ତି ଦୁଇ ପ୍ରକାର, ଗୋଟେ ହେଉଛି ସଳଖ, ଗୋଟେ ହେଉଛି କ'ଣ ପ୍ରତିଲୋମୀ। ତ ସଳଖ ପ୍ରତିଲୋମୀ ସବୁ ମିଶାମିଶେଇକି ରହିଲେ କ'ଣ ହେବ? ଯୌଥ ଚଳନ ହେବ। ଏବେ ଆମେ ଦେଖିବା ଗୋଟେ ଏଇ ଯୌଥ ଚଳନ କେଉଁଥିରେ ପ୍ରଯୁଜ୍ୟ ନା ଆମେ ଦେଖିବା ଯେ କି ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ କାର୍ଯ୍ୟ ଲାଗି କ'ଣ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ କାର୍ଯ୍ୟ ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ସମୟ ଲାଗି କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ଯେତେ ଅଧିକ ଲୋକ ନିୟୋଜିତ ହେବେ, କାର୍ଯ୍ୟ ହେବାର ଦିନ ସଂଖ୍ୟା ସେତେ କମ୍ ହେବ। ତାହେଲେ ଲୋକ ସଂଖ୍ୟା ଯଦି ବଢ଼ିଲେ ଦିନ ସଂଖ୍ୟା କ'ଣ କମିଲା? କମିଲା। ତ ଗୋଟେ ବଢ଼ିଲେ ଗୋଟେ କମିଲେ କ'ଣ ହେବ? ପ୍ରତିଲୋମୀ ଚଳନ। ତାହେଲେ କ'ଣ ଲେଖାଯିବ? ଏକ୍ସ ଇନଭର୍ସଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ୱାଇ। ତା ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏକ୍ସ ୱାନ୍ ୱାଇ ୱାନ୍ ସମାନ ଏକ୍ସ ଟୁ ୱାଇ ଟୁ। ଆମେ ଦେଖିଥିଲେ ପ୍ରତିଲୋମୀ ଚଳନଟା ସେହିଭଳି ଲୋକ ସଂଖ୍ୟା ଯଦି ସ୍ଥିର ରଖିବା, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନର କାର୍ଯ୍ୟ କରିବାର ଘଣ୍ଟା ସଂଖ୍ୟା ଯଦି ଜେଡ଼୍ ଦିନ ହୁଏ ନା, ଘଣ୍ଟା ହେଉଛି ଜେଡ଼୍ ହେଲା, ତାହେଲେ ଦିନ ସଂଖ୍ୟା ଯଦି ୱାଇ ହେଲା, ତାହେଲେ କ'ଣ ହେବ? ମାନେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ମନେକର 2 ଘଣ୍ଟା କାମ କରୁଥିଲେ କ'ଣ ଲୋକମାନେ, କିନ୍ତୁ ତାକୁ ବଢ଼ିକି 6 ଘଣ୍ଟା ହେଲା, ତାହେଲେ ଦିନ ସଂଖ୍ୟା କମିବ ନା ନାହିଁ? ତ ଯଦି ଘଣ୍ଟା ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ିଲା, ଦିନ ସଂଖ୍ୟା କମିଲା, ତାହେଲେ କେଉଁ ଚଳନ ହେବ? ପ୍ରତିଲୋମୀ ଚଳନ। ତାକୁ କ'ଣ ଲେଖିବା? ପ୍ରତିଲୋମୀ ମାନେ ଇନଭର୍ସଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍, ତାହେଲେ ୱାଇ ୱାନ୍ ଜେଡ୍ ୱାନ୍ ସମାନ ୱାଇ ଟୁ ଜେଡ୍ ଟୁ। ନା ମନେ ରହିଲା ନା ନାହିଁ? ତା'ମାନେ ଆମେ ସରଳ ଭାବରେ ମନେ ରଖିବାକୁ ହେଲେ, ମନେକରେ ଲୋକ ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ିଲା, ଲୋକ ସଂଖ୍ୟାକୁ ନେଇଯାଅ କ'ଣ ନା ଏମ୍, ଏମ୍ ଫର୍ ମ୍ୟାନ୍ ମ୍ୟାନ୍ ପାୱାର୍ ବା ଜାନିଅ ହେଲା। ଆଉ କ'ଣ? ଆଉ ଦିନର ଘଣ୍ଟା, ଦିନରେ କେତେ ଘଣ୍ଟା କାମ କଲେ, ଯେଉଁ ଘଣ୍ଟା ସେଇଟାକୁ ନେଇଯାଅ ଟି ୱାନ୍ ଟାଇମ୍। ଆଉ କ'ଣ ନେଇଯାଅ ନା କାର୍ଯ୍ୟ, କାର୍ଯ୍ୟ କେତେ ହେଉଛି ସେଇଟା ନେଇଯାଅ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ହେଲା। ଆଉ କ'ଣ ରହିଲା? ଦିନ, ଦିନ ନେଇଯାଅ ଡି। ତାହେଲେ ତାଙ୍କ ଭିତରେ କ'ଣ ଆମେ ଦେଖିଲେ ପ୍ରତିଲୋମୀ ଚଳନ ସଳ ଚଳନ ହିସାବରେ ନା ଯଦି ଲୋକ ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ିଲା ଦିନ କ'ଣ ହେବ? କମିବ। ତାହେଲେ ପ୍ରତିଲୋମୀ ଚଳନ ହେବ। ପ୍ରତିଲୋମୀ ଚଳନ ହେଲେ କ'ଣ? ଏମ୍ ଡି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ରହିବ, ତାହେଲେ ଏମ୍ ୱାନ୍ ଡି ୱାନ୍ ସମୟ ରହିଲା। ଆଚ୍ଛା, ଲୋକ ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ିଲେ କାମର କାର୍ଯ୍ୟ କେତେ ହେବ? ଲୋକ ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ିଲେ ଅଧିକା କାର୍ଯ୍ୟ ହେବ, ଯେତେ ଲୋକ ବଢ଼ିବେ ସେତେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବେ, ବୁଝିଗଲା? ତାହେଲେ କ'ଣ ଚଳନ ହେବ? ଲୋକ ସଂଖ୍ୟା ଆଉ କାର୍ଯ୍ୟ ଭିତରେ, ଲୋକ ସଂଖ୍ୟା ଆଉ କାର୍ଯ୍ୟ, କାର୍ଯ୍ୟ ଭିତରେ କ'ଣ ହେବ? ଲୋକ ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ିଲେ ବେଶୀ କାମ କରିବେ, କାର୍ଯ୍ୟ ବି ବଢ଼ିଲା, ତାହେଲେ ଏଇଟା କ'ଣ ହେଲା? ସଳଖ ଚଳନ। ତାହେଲେ ଲୋକ ସଂଖ୍ୟା ହେଉଛି ଏମ୍ ଆଉ କାର୍ଯ୍ୟ ହେଉଛି ଡବ୍ଲ୍ୟୁ। ସଳଖ ଚଳନ କ'ଣ କହିଥିଲେ? ଏମ୍ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ। ତା ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏମ୍ ୱାନ୍ ବାଇ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ୱାନ୍ ସମାନ ଏମ୍ ଟୁ ବାଇ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ଟୁ। ତା ଅର୍ଥ ଏମ୍ ୱାନ୍ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ଟୁ ସମାନ ଏମ୍ ଟୁ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ୱାନ୍। ତାହେଲେ ଏମ୍ ୱାନ୍ ରହିଲେ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ଟୁ ରହିବ, ତାହେଲେ ଏଠି ରହିଲା ଏମ୍ ୱାନ୍ ଡି ୱାନ୍, ଏମ୍ ୱାନ୍ ରହିଲେ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ରହିଲା ଟୁ, ରହିଲା ନା ନାହିଁ? ଆମେ ପୁଣି ଦେଖିଲେ କ'ଣ ନା ଯଦି ଦିନର ଘଣ୍ଟା ବଢ଼ିଲା ତାହେଲେ କ'ଣ ହେବ? ଦିନ ସଂଖ୍ୟା କମିଲା, ଦିନର ଘଣ୍ଟା ବଢ଼ିବ, ଦିନ ସଂଖ୍ୟା ଆମେ ରଖିଛନ୍ତି ଡି ୱାନ୍, ତାହେଲେ ଘଣ୍ଟା ବି ରଖିଦେଲେ ମନେ ରହିଲା। ଆଚ୍ଛା, ଏଇଟା ହେଇଯିବ କ'ଣ? ଏମ୍ ଟୁ ଡି ଟୁ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ୱାନ୍ ଟି ଟୁ, ମନେ ରହିଲା? ଏଇଟା ଗୋଟେ ଅମୋଘ ଅସ୍ତ୍ର, ଏଇଟାକୁ ମନେ ରଖିବ ସବୁବେଳେ ହେଲା। ଏବେ ଆମେ ଦେଖିବା ହସିନା ମାନେ ଲୋକ ହେଉଛି ସମାନ 5 ଦିନ ଡି ୱାନ୍, 20ଟି କଣ୍ଢେଇ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ୱାନ୍, ସେ 32ଟି କଣ୍ଢେଇ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ଟୁ, ଦିନ କେତେ ଡି ଟୁ। ଏଇ ଯେଉଁ ଫର୍ମୁଲା ଉପରେ ଅଛି ସେଇଟାକୁ ଏଠି ପକାଅ। ଏଠି କ'ଣ ସମାନ ରହିଲା? ସେଇ ଲୋକଟା ସମାନ ରହିଲା, ଦିନକୁ ଯେତିକି କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛି ସମାନ ରହିଲା, ତାହେଲେ ଏମ୍ ଟି ଆଉ ଧରାଯିବନି, ତାହେଲେ ହେଇଗଲା ଡି ୱାନ୍ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ଟୁ ସମାନ ଡି ଟୁ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ୱାନ୍। ଡି ୱାନ୍ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ଟୁ ହେଉଛି 5 × ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ଟୁ ହେଉଛି 32 ସମାନ ଡି ଟୁ ହେଉଛି କେତେ ଜଣା ନାହିଁ, ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ୱାନ୍ ହେଉଛି 20। ତାହେଲେ ଡି ଟୁ ହେଇଯିବ 5 × 32 ବିଭକ୍ତ 20, 5ରେ କାଟିଲେ 4, 4ରେ କାଟିଲେ 32କୁ ହେଲା କେତେ 8 × 32, 8 ଦିନ ହେଲା। ଦେଖିବା ଆମ ଉତ୍ତର ଠିକ୍ ହେଉଛି ନା ନାହିଁ, ଦେଖିଲ ନା ନାହିଁ? 8 ଦିନ ଉତ୍ତର ହେଲା ନା ନାହିଁ? ଆମେ ଏଇଟା କ'ଣ ଭଗ୍ନାଂଶ ପ୍ରଣାଳୀରେ ଏଇଠି ହେଇଛି, 20 ଦିନରେ କରେ 5ଟି, ଗୋଟେ କଣ୍ଢେଇ କରିବାକୁ କେତେ ଦିନ ଲାଗିବ?
ପାଞ୍ଚ ଦିନେ କରେ କୋଡ଼ିଏ, ଏକ ଦିନେ କରିବ କୋଡ଼ିଏ ବିଭକ୍ତ କ ପାଞ୍ଚ ହେଲା। ଏଇଟା କ'ଣ ଯଦି କୋଡ଼ିଏ ଦିନ ଏକ ଦିନରେ କରିବ, ଆମେ ଦେଖିବା କଥା କ'ଣ ଗୋଟିଏ କଣ୍ଢେଇ କରିବା ପାଇଁ ତାହେଲେ କୋଡ଼ିଏଟି କଣ୍ଢେଇ ହେଉଛି ପାଞ୍ଚ, ଗୋଟିଏ କଣ୍ଢେଇ ହେଉଛି ପାଞ୍ଚ ତ କୋଡ଼ିଏ, ତା'ମାନେ ଏକ ତ ଚାରି ଦିନ, ବତିଶଟି କଣ୍ଢେଇ ହେଉଛି ଏକ ତ ଚାରି ଗୁଣନ ବତିଶ ସମାନେ ଆଠ ଦିନ ମନେ ରହିଲା। ଏଠି ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଆମକୁ ଦେଖିବାକୁ ପଡ଼ିବ କ'ଣ ନା ହସିନାର କଣ୍ଢେଇ କରିବାର ଦକ୍ଷତା କେତେ ହେଉଛି। ଦକ୍ଷତା ଯେତେବେଳେ କୁହାଗଲା ତା ଅର୍ଥ ହେଉଛି କ'ଣ ନା ଗୋଟିଏ ଦିନରେ ଅର୍ଥାତ୍ ଗୋଟିଏ ଦିନ ବା ଗୋଟିଏ ଘଣ୍ଟାରେ କରିପାରୁଥିବା କାର୍ଯ୍ୟ ତାକୁ ଆମେ ଦକ୍ଷତା କହିବା। ମନେ ରହିଲା ତାହେଲେ ଗୋଟିଏ ଦିନ କେତେ ହେବ, ଯଦି କୋଡ଼ିଏଟି କଣ୍ଢେଇ କରୁଛି ପାଞ୍ଚ ଦିନରେ, ଗୋଟିଏ ଦିନରେ କେତେ ହେବ କୋଡ଼ିଏ ବିଭକ୍ତ କେତେ ପାଞ୍ଚ ସମାନ କେତେ ଚାରି, ଚାରି ହେଲା ନା ନାହିଁ, ତାହେଲେ ତା ଦକ୍ଷତା ହେଲା କେତେ ଦିନକୁ ଚାରି। ମନେ ରହିଲା ତା'ମାନେ ଗୋଟିଏ ଦିନରେ କ'ଣ ଦିନରେ କରିପାରୁଥିବା କାର୍ଯ୍ୟର ପରିମାଣ, ଗୋଟିଏ ଦିନରେ ଯଦି ଦକ୍ଷତା ମନେକରେ ଗୋଟିଏ ଦିନରେ କାର୍ଯ୍ୟ କଲି ମୋ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବାର ପରିମାଣ ବଢ଼ିଲା ତାହେଲେ ଦିନ ସଂଖ୍ୟା କ'ଣ ହେବ, କାର୍ଯ୍ୟ ମନେକରେ ମୁଁ ନେଲି ଦକ୍ଷତାକୁ ଧରିଲି ଏଫିସିଏନ୍ସି ଇ, ତାହେଲେ ମୋର ଯଦି ଇ ବଢ଼ିଲା ଏଫିସିଏନ୍ସି ମାନେ କ'ଣ ଦକ୍ଷତା ବଢ଼ିଲା ଦିନ ସଂଖ୍ୟା କ'ଣ ହେବ କମିବ। ମୁଁ ଯଦି ଦିନକୁ ଅଧିକା କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାରୁଛି ମୋ ଦିନ କମ୍ ହେବ ନା ନାହିଁ କାର୍ଯ୍ୟ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରିବାକୁ, ତାହେଲେ ହେଇଯିବ କେତେ ଯଦି ପ୍ରତିଲୋମୀ ଚଳନ ହେଲା ଏଟା ବଢ଼ିଲା ଏଟା କମିଲା ତାହେଲେ କ'ଣ ହେବ ଇ ୱାନ୍ ଡି ୱାନ୍ ସମାନ ଇ ଟୁ ଡି ଟୁ ମନେ ରହିଲା, ଏଟା ବି ମନେ ରଖିଥିବ ହେଲା। ତାହେଲେ ଆମେ ଯଦି ଆକୁ ପୁଣି ସେ ଫର୍ମୁଲା ପକାଇଦେବା ତାହେଲେ ଏମ୍ ୱାନ୍ ଡି ୱାନ୍ ଡବ୍ଲୁ ଟୁ ଟି ୱାନ୍ ଏଠି ରହିଲା ଇ ୱାନ୍ ସମାନ ଏମ୍ ଟୁ ଡି ଟୁ ଡବ୍ଲୁ ୱାନ୍ ଟି ଟୁ ଇ ଟୁ ମନେ ରହିଲା ଏ ଫର୍ମୁଲା, ଏଇଟା କାମରେ ଆସିବ କେମିତି ହେଲା ପରେ ମୁଁ କହିବି। ଏବେ ଦେଖିବା କ'ଣ, ଏବେ ଏଇ କଥା ମନେ ରଖିଲ, ଏବେ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଏଇଠି ମନେ ରଖିବ ଦକ୍ଷତା କ'ଣ ହେଉଛି ମୋଟ କାର୍ଯ୍ୟ ବାଏ ସେହି କାର୍ଯ୍ୟ କରିବାକୁ ଲାଗିଥିବା ସମୟ ହେଲା। ଏବେ ତାହେଲେ ସମୟ ଯଦି ଏପଟକୁ ପଳାଇଲା ତାହେଲେ କ'ଣ ହେଇଯିବ କାର୍ଯ୍ୟର ପରିମାଣ ବାଏ ଦକ୍ଷତା, ଏକକ ସମୟର କାର୍ଯ୍ୟ ସେଇଟା ହେଉଛି ଦକ୍ଷତା, ତାହେଲେ ସମୟ ହେଇଯିବ ମନେ ରଖିଥା କ'ଣ କାର୍ଯ୍ୟର ପରିମାଣ ବାଏ ଦକ୍ଷତା ହେଲା, ସମୟ ହେଇଯିବ କାର୍ଯ୍ୟର ପରିମାଣ ବାଏ ଦକ୍ଷତା ମନେ ରହିଲା। ଏବେ ଦେଖିବା ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ, ଏଇଟା କ'ଣ ଯେଉଁ ଚଳନ ହିସାବରେ ଆମେ କରିଛନ୍ତି ସମୟ ଆଉ କାର୍ଯ୍ୟର ପରିମାଣ କ'ଣ ସମୟ ବଢ଼ିଲେ କ'ଣ ହେଉଛି କାର୍ଯ୍ୟର ପରିମାଣ କ'ଣ, ଏଇଠି ମନେକରେ ଦେଖ ଉଦାହରଣ ଦେଖ ପାଞ୍ଚ ଦିନରେ କଲା କୋଡ଼ିଏଟା, ବତିଶଟା କଣ୍ଢେଇ, କଣ୍ଢେଇ ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ିଲା ନା ନାହିଁ, ତାହେଲେ ଦିନ ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ିବ ନା ନାହିଁ, ସେ ଜଣେ ଲୋକ ହିଁ କରୁଛି ତାହେଲେ ଦିନ ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ିଲେ କଣ୍ଢେଇ ସଂଖ୍ୟା ବି ବଢ଼ୁଛି ମନେ ରହିଲା, ତାହେଲେ ଏଇଟା କ'ଣ ସଳଖ ଚଳନ, ସଳଖ ଚଳନ, ସଳଖ ଚଳନ ମାନେ ଟି ୱାନ୍ ଡାଇରେକ୍ଟ ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ଏକ୍ସ ୱାନ୍, ତା ମାନେ ଟି ୱାନ୍ ବାଇ ଏକ୍ସ ୱାନ୍ ସମାନ ଟି ଟୁ ବାଇ ଏକ୍ସ ଟୁ ଆସିଲା ନା ନାହିଁ ସଳଖ ଚଳନ ଫର୍ମୁଲା ମନେ ରହିଲା। ତାହେଲେ ଟି ୱାନ୍ ହେଉଛି କେତେ ପାଞ୍ଚ, ଆମେ ଦେଖିଲେ ପାଞ୍ଚ ଦିନରେ ଏକ୍ସ ୱାନ୍ ପକାଇଦେବ ଟି ଟୁ ପକାଇଦେବ ନା ଏକ୍ସ ଟୁ ପକାଇଦେବ ଟି ଟୁର ମୂଲ୍ୟ ବାହାରିଲା ନା ନାହିଁ କେତେ ହେଲା ସେ ଆଠ, ଆମେ ଯେଉଁଟା ଆଗରୁ କରିସାରିଛନ୍ତି। ଏବେ ଦେଖିବା ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ କ'ଣ, ରମା ଗୋଟେ କାର୍ଯ୍ୟକୁ ତିନି ଦିନରେ ଶେଷ କରିପାରେ, ରମା ଗୋଟେ କାର୍ଯ୍ୟକୁ ତିନି ଦିନରେ ଶେଷ କରେ, ସନତ ସେହି କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଛଅ ଦିନରେ ଶେଷ କରେ, ରମା ସନତ ଏକତ୍ର ମିଶି କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ କେତେ ଦିନରେ ଶେଷ ହେବ ମନେ ରହିଲା। ଆଚ୍ଛା ରମା କରେ କ'ଣ, ରମା କରେ ତିନି ଦିନରେ, ତାହେଲେ ରମା ଏକ ଦିନରେ କେତେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବ ତିନି, ଗୋଟେ କାର୍ଯ୍ୟକୁ କରେ ତିନି ଦିନରେ, ଏକ ଦିନର କାର୍ଯ୍ୟ ତିନି ଦିନରେ କରେ ଗୋଟିଏ କାର୍ଯ୍ୟ ଲେଖିଦେବି ଏମିତି ହେଲା, ଏକ ଦିନରେ କରିବ ଏକ ତ ତିନି କାର୍ଯ୍ୟ ସେମିତି, ସନତ କରିବ ଏକ ତ ଛଅ କାର୍ଯ୍ୟ, ଇଏ କରିବ ଏକ ତ ତିନି କାର୍ଯ୍ୟ ମନେ ରହିଲା। ତାହେଲେ ଗୋଟେ ଦିନର କାର୍ଯ୍ୟ ହେଉଛି ଏକ ତ ତିନି, ଆର ହେଉଛି ଏକ ତ ଛଅ, ଦୁଇ ଜଣ ମିଶିକି କାମ କଲେ ତାହେଲେ ଏକ ତ ତିନି ଯୁକ୍ତ ଏକ ତ ଛଅ ମିଶିକି କେତେ ହେଲା ଏକ ତ ଦୁଇ, ଗୋଟିଏ ଦିନରେ ଯଦି ଦୁଇ ଜଣ ମିଶିକି ଏକ ତ ଦୁଇ ଅଂଶ କାମ କଲେ ସମୟ କେତେ ଲାଗିବ କହିଛି, ସମୟ ହେଉଛି ମୋଟ କାର୍ଯ୍ୟର ପରିମାଣ, ମୋଟ କାର୍ଯ୍ୟ ହେଉଛି ଏକ, ତାପରେ କ'ଣ ଦିନକର କାର୍ଯ୍ୟ ତାଙ୍କ ଏଫିସିଏନ୍ସି ଏକ ବାଇ ଦୁଇ, ଏକରେ ଏକ ବାଇ ଦୁଇ ହରିଲେ ଏକ ଗୁଣ ଦୁଇ ବାଇ ଏକ ସମାନ କେତେ ହେଲା ଦୁଇ, ସମୟ କ'ଣ କହିଥିଲି ସମୟ ଏଇଠି ତ ମୁଁ ବୁଝେଇଥିଲି କ'ଣ କହିଥିଲି, ସମୟ ହେଉଛି କ'ଣ କାର୍ଯ୍ୟର ପରିମାଣ
टोटल कार्य से अच्छे दक्षता से टोटाल कार्य के एक दक्षता से मैंने गोटे दिन कार्य के एक तो दुई गोटे दिन कार्य हूँ दक्षता तेत हो दुई दिन मन रहा एवं देखा गोटे दिन में पांच जन लोक एम वन हो पाँच दी हेक्टर हूँ डब्ल्यू वन केते जन लोक एम टू जना ना छ हेक्टर हूँ डब्ल्यू टू तेने एम वन डब्ल्यू टू सामान एम टू डब्ल्यू वन से फर्मूला मन अस्त एम हो पाँच डब्ल्यू टू हूँ के सामान एम टू जना ना डब्ल्यू वन हूँ दुई तेने एम टू हूँ पाँच गुणन छ बाय दुई तीन काटिले पाँच तीन पंदर मन रहा एम टू हो गला के पंदर एवं देखा आ गोटे कथा कौन ना फणी गोटे कार्य को तीस दिन में कै बीरु गोटे कार्य को कोड़े दिन कै फणी तेने गोटे गोटे दिन कार्य परिमाण के तीस दिन में कै गोटे कार्य एक दिन में कर एक तक तीस कार्य फणी से भाला बीरु कर बीरुर कौन एक दिन में कते कर एक तक कोड़े कार्य बीरु केते दिन काम कर उभय काम करी कार्य आरंभ रे दुई दिन पर बीरु कार्य छाड़ी चली गला बीरु केते दिन कार्य कर छाड़ला दुई दिन ताने बीरु केते काम कर एक तो कोड़े गुणन दुई समान एक तक दस दुई रे काटले दस को दस है ताने एक तो दस कार्य ताने बीरु अलरेडी कर सारी एक तो दस कार्य है तेना आउ अवशिष्ट कार्य के रहा एक फेड़ा एक तो दस सामान के नौतक दस ए नौतक दस को सी लेकिन तेज कार्यटी शेष होगा लगे मोट समय के लगे आउ रहा के नौतक दस नुह कि अच्छा फणी कै दिन के एक तो तीस आम देखले नुह कि एक तो तीस हूँ कौन कार्य कै गोटे दिन में तान यहाँ हूँ तार कौन इ वन अच्छा तार समय के लगी समय के लगे आम देखा अच्छा ताने कौन हम तुम समय मुझे समय कौन मोट कार्यर परिमाण मोट कार्य के नौतक दस हरण कौन गोटे दिन कार्य ताने एक शतक तीस नौतक दस गुणन तीस दस कटे तीन ताने के सतईस दिन मन रहा ताने उत्तर के सतईस दिन समय हूँ मोट कार्यर परिमाण भाई गोटे दिन कार्य परिमाण है एबे देखिबा दिन को छ घंटा काम करछंती टी वन है छ एम वन है कोड़े एम वन है कोड़े टी वन है छ डी वन है सात एम टू है अठाईस टी टू है पाँच डी टू केते कौन कही एम वन टी वन डी वन समान एम टू टी टू डी टू पकई दियो एम वन केते अच्छी कोड़े टी वन अच्छी छ डी वन हूँ सात एम टू हूँ अठाईस गुणन टी टू हूँ पाँच गुणन डी टू जना ना डी टू है कोड़े गुणन छ गुणन सात हरण अठाईस गुणन पाँच पाँच काटिले पाँच कोड़े चार काटिले चार सता अठाईस सात सात काटिदे आउ रहा छते छ दिन आसला ना ना मन रहा कमी हो केते सहज उपाय फर्मूला पकईपर मन रहा तुम्हें भग्नाश उपाय भी करपर एवं देखिए अभ्यास कार्य आठ दशमिक केते सात कौन घर तैयारी करने को कोड़े जन एटी एम वन हूँ कोड़े तेरह दिन डी वन हूँ तेरह एम टू हूँ छब्बीस डी टू केते आम जानते एम वन डी वन सामान कौन एम टू डी टू तेने एम वन हूँ कोड़े डी वन हूँ तेरह सामान एम टू हूँ छब्बीस गुणन डी टू तेने डी टू हम के कोड़े गुणन तेरह बाय छब्बीस तेरह काटले दुई दुई काटले दस दस दिन मन रहा हूँ ना नहीं देख कोड़े जन श्रमिक तेरह दिन ने तान जदि बढ़ला छ श्रमिक संख्या छब्बीस हो गला कम ना ना दिन संख्या दस है मन रहा अच्छा ताकू जदि आम कौन भग्नांश उपाय करिपर कोड़े जन श्रमिक
13 दिन नियंती तन 13 दिन रे 13 दिन नियंती जणे श्रमिक नबो कोण 13 गुणन 20 एमिति करि परिबा नहले आमे कोण करिबा 20 जण श्रमिक 13 दिन रे नियंती ओके एबे देखिया दुई नंबर कौन अछि नित्यानंद 6 दिन रे डी 1 होछि 6 20 टी टोके डब्ल्यू 1 होछि 20 तबे 70 टी टोके डब्ल्यू 2 होछि 70 डी 2 केते D1 W2 समान D2 W1 आमे एटी पकेले D1 केते अछि D1 6 W2 होछि 70 समान 20 गुणन D2 या तो 6 गुणन 70 बाय 20 समान D2 सोन सोन कटले दुई कटले 2 3 6 ताने D2 हला केते 7 केते 21 उत्तर केता हो 21 मन रहला किम धौची अच्छा एबे देखिया तृतीय प्रश्न सुजाता चारटी गामुचा बुनिया को गामुचा चारटा गामुचा W1 होची 4 को D1 होची 20 D2 होची 45 ताने गामुचा W2 केते या तो ताने हम कोन लिखिबा D1 W2 समान D2 W1 D1 केते अछि 20 W2 केते अछि जणा नै समान D2 होछि 45 W1 होछि 4 ताने W2 होव केते 45 गुणन 4 बाय 20 4 कटले 5 5 कटले 9 9 दिन मन रहला 9 दिन होछ ना नै चारटा गामछा बुनिया को 20 दिन नेला आ 20 दिन केते होव 40 दिन हला 8टा आउ 5 दिन केत हो 4 आउ गोटे 8 केत हला 9 बुझला ना हो एबे देखिया कन्या आश्रम कथा 50 टी छात्र छात्री M1 होची 50 30 दिन रो खाद्य D1 होची 30 आउ 10 जन मिसिले ताने ये थिले 50 ये 10 मिसिले 60 ताने M2 हला 60 D2 केते तना आमे जानछनी कोन m1 d1 समान m2 d2 एबे कोन होबो m1 होची 50 d1 हो 30 60 गुणन d2 एबे होबो d2 समान 50 गुणन 30 बाय 60 काटले 2 2 काटले 25 उत्तर होबो 25 दिन मन रहला तन उत्तर केता हला 25 दिन हला एबे देखिवा जणे बढै दुईटी अलमीरा 5 दिन देखो एटी 5 दिन D1 होची 5 दुईटी अलमीरा W1 होची 2 10टी अलमीरा W2 होची 10 तेबे केते दिन रे काम करे D2 केते या तो आमे जानछन D1 W2 समाने D2 W1 आम पके दवा D1 होची 5 W2 होची 10 D2 जणा नाही W1 होची 2 तन 5 गुणन 10 बाय 2 समान d2 इंप्लाइज दैट d2 समान 5 2 रे काटले 5 5 5 25 केते हला उत्तर हला 25 दिन मन रहला किम धुज मन रहला एबे देखिबा 6 नंबर कोन 7 जण श्रमिक M1 होची केते 7 रास्ता मरामति करिया को 8 दिन D1 होची 8 हैला D1 होची 8 जदि 4 जण कार्य करंती ताने M2 होची 4 मरामति करियो केते दिन लागियो D2 केते तना आमे जानछनी M1 D1 समान M2 D2 एबे देखिया M1 होची 7 गुणन 8 समान M2 होची 4 गुणन D2 एबे कोन होबो 7 गुणन 8 बाय 4 समान d2 ताने d2 केते हिजो 7 4 काटले 4 2 8 7 2 14
डी टू हो कैसे 14 दिन उत्तर कैसे यार के उत्तर है 14 दिन मन रहा 14 दिन एवं देखा 7 नंबर 15 जन लोक एम ओन 15 दैनिक 8 घंटा टी ओन हूँ 6 घंटा गोटे दिन रे दिन कार्य को 8 दिन डी ओन हूँ 8 एम टू हूँ 10 से ही कार्य को 9 दिन रे डी टू हूँ 9 दैनिक केत घंटा टी टू के आम जानी एम ओन टी ओन डी ओन सामान एम टू टी टू डी टू है एम ओन हूँ 15 टी ओन हूँ 6 डी ओन हूँ 8 एम टू हूँ 10 टी टू जना ना डी टू हूँ 9 से ही कार्य 9 दिन है टी टू हो 15 गुणन 6 गुणन 8 हरण 10 गुणन 9 यह अच्छा तीन दस तीन काटले के दुनिया 6 तीन तीन 9 तीन काटले 5 पांच रे काटले 2 2 रे काटले 4 2 6 8 4 दुनिया केते हला 8 हला आउ थोर देख दियो 2 रे काटले 2 2 रे काटले 2 तीन रे काटले 3 दुनिया 6 3 3 9 तीन रे काटले 5 5 रे काटले 2 2 रे 4 काटले 4 दुने 8 4 दुने 8 8 कौन हला केते घंटा 8 घंटा मन रहला केते सहज रे हम करि परछन देखी पार्छ एबे देखिया कौन ना गोटे जहाज रे थिबा सामग्री 10 दिन मध्य रे टोटल केते दिन 10 दिन हला टोटल ओल्लेबार लागी एम ओन हो 280 श्रमिक नियुक्ति करागला मात्र 3 दिन परे डी ओन हो तीन सामग्री केते एक तो 4 डब्ल्यू ओन हो एक तो 4 आउ केते जन श्रमिक निजुक्ति हेले मने करे आम श्रमिक जना ना एम टू यथा समय कार्य शेष हम यथा समय कार्य आउ केते रहला डब्ल्यू टू समान एक फेड़ एक तक 4 4 एक कले 3 तक 4 रहला कारण ये एक तो 4 हो जाइए आउ केते हबो एक फेड़ एक तक 4 3 तक 4 कार्य डब्ल्यू टू 3 तक 4 कार्य यथा समय हम ऑलरेडी केते दिन पलि ऑलरेडी 3 दिन पलि आउ यथा समय माने केते ताने डी टू केते हबो 7 अरे 10 दिन हबार थिला तीन दिन पलि 10 फेड़ तीन समान 7 मन रहा ताने कौन हम एम ओन डी ओन डब्ल्यू टू समान एम टू डी टू डब्ल्यू ओन है लोक के 280 डी ओन के तीन डब्ल्यू ओन के डब्ल्यू टू के तीन व्यक्त 4 एम टू के जना ना डी टू के डी टू हूँ 7 डब्ल्यू ओन के एक तक 4 4 4 तल आगे कटिगला 7 काटले 280 728 40 है केते हला एम टू सामान 3 3 9 चौ 36 360 ताने टोटल लोक संख्या है 360 आगुरु निजुक्त होते के 200 अच्छे ताने आउ अधिका केते हेबे अधिका लोक केते हेबे अधिका हूँ 360 फेड़ान 280 हेले आउ रहला 80 ताने आउ 80 जन को नियोजित कले यथा समय कार्यटी समापन हम मन रहला एबे देखिवा कौन 9 नंबर प्रश्न 9 नंबर देखिवा रोहित गोटे कार्य को 20 दिन रे करे से ही कार्य को संबित 25 दिन रे करि पारे रोहित संबित एकत्र कार्य आरंभ कले कार्य करिबा आरंभ परे 5 दिन परे संबित कार्य बंद करदेला तेबे अवशिष्ट कार्य को रोहित केते दिन शेष कर मन रहला तान रोहित गोटे कार्य करे केते रोहित कार्य करे 20 दिन रे रोहित गोटे कार्य करे 20 दिन रे एक कार्य अच्छा एक दिन रे केते कार्य करिवो एक तो 20 कार्य केति के एटा रोहित रोहित एबे देखो संबित्र कथा कौन संबित से बड़ा 25 दिन रे करे एक कार्य एक दिन रे केते करिवो एक तो 25 कार्य मन रहला तान दुई जन जदि मिसिक कार्य कले एक दिन रे केते करिवे एक दिन रे मिसिक कले मिसिक करिले एक तो 20 युक्त एक तो 25 समान केते हिजो
कोड़े पचीस लसाउ नहीं जाओ कोड़े पचीस लसाउ ने पांच छो कोड़े पचीस पाँच कोड़े पंचा शहे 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 एटी हूँ कैसे कोड़े काटिले कोड़े पंचा एटी काटिले चार ताने नौ विभक्त शहे मन रहा तान कैसे होगा नौ ये पाँच कोड़े नौ विभक्त शहे तान दिजन मिसी कम कले नौ विभक्त शहे पांच दिन पर पांच दिन कार्य करते दिन दिनक कले नौ तो शहे पांच दिन के पांच दिन लेख पाँच गुण नौ नौ विभक्त शहे पांच काटले कोड़े ताने नौ विभक्त कोड़े कार्य से सारी पांच दिन अवशिष्ट कार्य को रोहिति केते दिन कर अवशिष्ट कार्य के अवशिष्ट कार्य लिखी अवशिष्ट कार्य सामान के एक फेड़ान नौ विभक्त कोड़े सामान केते रहिला कोड़े फेड़ान कोड़े फेड़ान नौ हूँ एगार विभक्त कोड़े अवशिष्ट कार्य के देख कोड़े फेड़ान नौ कोड़े न गले एगार विभक्त कोड़े ताने एगार विभक्त कोड़े कार्य को कौन केते दिन रे करिव रोहित करिव केते दिन रे करिव आमे जानछन समय कौन कहिथिले समय होउछि कौन टोटल कार्य कार्य आउ केते रहला एगार विभक्त कोड़े विभक्तक दिन करे केते करछि रोहित दिन करे केते करछि एक तो कोड़े रोहित दिन करे केते करछि एठी एक तो कोड़े ताने एक विभक्तक कोड़े ताने एगार विभक्तक कोड़े गुणन कोड़े विभक्तक एक कोड़े कोड़े कटिगला समान एगार केते दिन हला एगार दिन मन रहा ना ना मन एबे देखिबा दस नंबर प्रश्नर उत्तर टूना गोटे घर रंग देवा नौ दिन रे तीन तक दस अंश काम कला मन रख नौ दिन रे कला तीन तक दस अंश ताने गोटे दिन के तीन तक दस हरण न समान तीन तक दस गुण न एक तक न समान तीन तक नबे एक तक तीस है सरलीकरण मन रहा ताने टूना गोटे दिन रे केते कला एक तक तीस कार्य अच्छा एबे देखिबा कौन ना टूना कांचन मिसी अवशिष्ट काम आउ अवशिष्ट केते रहला सी जदि तीन तक दस करदे अवशिष्ट केते रहबो एक फड़ान तीन तक दस समान दस माइनस तीन तक दस समान सात तक दस ताने आउ रहला सात तक दस काम को समान सात दिन रे कले ताने एटी लिखिदबा टूना युक्त कांचन सात दिन रे कले केते सात तक दस काम ताने एक दिन रे करिवे सात तक दस हरण सात समान सात तक दस सात विभक्त दस गुणन एक तक सात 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 कटिगला ताने एक तक दस एति अंश ताने दीज मिसी गोटे दिन कर एक तक दस अंश से भितरू टूना करते गोटे दिन एक तक तीस ताने खाली कांचन कौन कर कांचन गोटे दिन रे केते करिव एक तक दस फेड़ाण एक तक केते हबो तीस ताने तीस होउछि लसागु तीन फेड़ाण एक समान दुई तक तीस समान एक तक पंदर एति अंश ताने कांचन गोटे दिन रे कला एति अंश मन रहा ताने वन बाय पंदर कार्य कार्यर अंश मान कौन एक तो पंदर कार्य के गोटे दिन में नुह कि मैंने एक खाली कार्य रत दिन एक हरण एक तो पंदर सामान एक गुणन पंदर बाय एक सामान के पंदर दिन मन रहा ना ना आगे देख ली ये गोटे दिन के टूना तीन तक दस हरण नौ नौ दिन करीन से कली तो ये बाहर गोटे एक तो तीस टूना कांचन मिसिक अवशिष्ट कार्य अवशिष्ट कार्य के एक फेड़ान तीन तक दस कारण तीन तक दस टूना करदे तेनाली सात तक दस सात तक दस के दिन कला सात दिन है दीटा मिसिक सात दिन सात तक दस कले एक दिन करेंगे सात दस बै सात सन एक तक दस ये एक तक दस दु जन मिसिक कर खाली कांचन कर एक तक दस फेड़ान एक तक तीस सामान है एक तो पंदर एक तो पंदर कार्य कर एक दिन में तेने कार्य के हम एक हरण एक तो पंदर ताला के पंदर दिन उत्तर के मन रहा
उत्तर केते लिखिबे एटी 15 दिन अच्छा एबे देखिबा संजू 2 घंटा रे टाइम 1 T1 होची 2 W1 होची 13 W2 होची 195 T2 केते आमे जानचंदी T1 W2 समान T2 W1 T1 केते अछि 2 W2 195 T2 जणा नाही बाहर करिया अछि W2 हला 13 ताने T2 होची 2 गुणन 195 बाय 13 ताने 2 13 काटले 13 के 13 5 13 5 15 दुने 30 केते हला 30 घंटा समय ना 30 हला उत्तर 30 घंटा हला उत्तर मन रहला सेही फार्मूला जोडा कहितली सेही फार्मूला पके दो बहुत इजीली तमे करि परिबो एबे देख एबे देखिबा प्रश्न 12 कोना 12 जण पुरुष ओ 15 जण महिला कोटिए ठीका काम कोडे दिन करन तने 12 जण पुरुष जहा करिवे 15 जण महिला सेया करिवे 15 जण महिला 12 जण पुरुष ता माने मु जदि खाली महिला कर देबी तने 12 जण पुरुष पुरुष एपट लेखिली 15 जण महिला कारण से माने गोटे काम को 20 दिन रे करंती मन रहला तने एक जण पुरुष केते जण को काम करियो समान 15 हेतक 12 जण महिला ना ना अच्छा 15 हेत 12 3 ने काटले 3 5 15 3 6 12 एतिक जण महिला ना ना अच्छा एबे कोन ना 8 जण पुरुष आउ 10 जण महिला अछंती 8 जण पुरुष केते हबो केते जण महिला आइ परियो 8 जण पुरुष प्लस 10 जण महिला महिला समान 8 गुणन पुरुष जगह रे महिला पके दियो 5 विभक्त क 4 महिला युक्त 10 जण महिला ना ना एबे मिसे दबा 4 कटले 4 दुने ताने 10 महिला युक्त 10 महिला ताने केतेले 20 20 जण महिला आइ गेले 20 जण महिला ताने 20 जण महिला एबे हि गेले केते 8 जण आ पुरुष आ 10 जण महिला मिसि कि 20 जण हो गेले महिला हैला अच्छा केते दिन ने काम करिवे आमे जदि फार्मूला जानछनी कोन ना लोक संख्या m1 लोक संख्या कार्य केते दिन दिन होची d1 समान m2 d2 ताने m आमे ठीक केते 20 जण महिला छन ताने महिला संख्या नबा ताने एटी केते हबो m1 हे जीव 15 एटी केते अछि 15 जण महिला त m1 15 d1 समान नैथिले 20 दिन एथि m2 केते अछि 20 जण महिला d2 हमहु बाहर करय अछि मन रहला ना ना त 15 गुणन 20 हरण 20 समान d2 20 20 कटि होला ताने d2 समान 15 होला मन रहला उत्तर होला 15 मन रहला मन रहुची मु आउ गोटे उपाय करे चेष्टा करछि देखिया हे पर्चर नै एई बडा जिंस रे सब बडा फार्मूला होउची कोन एक विभक्त क देखो द्वितीय थरो जति कुआ जे पुरुष पुरुष संख्या केते कुआ जे 8 8 विभक्त क प्रथम थरो पुरुष केथिले 12 काम केते हला केते दिन 20 हला चुक्त सेकंड टाइम रे कुआ हाई जी केते महिला उचंदी 10 महिला पूर्व थरो महिला केते थिले 15 गुणन 20 हला एबे आमे कोन करिया कु सरलीकरण करिवा सब मन रखियो एटा होची द्वितीय थरो जते पुरुष कुआ हाई जी एटा होची प्रथम थरो जते पुरुष कुआ हाई जी एटा होची कार्य आमे देखिया एटा होची ना ना एटा मोर ओडे एक्सपेरिमेंट अच्छा 8 होची केते 8 को 8 रहला 12 दुने 240 युक्त 10 विभक्त क 300 हला तान 240 240 आ 300 रो कोन लॉस आउ नबा 8 3 ने काटले 3 6 ना 3 ने काटले 8 3 24 80 3 ने काटले 6 300 ना 3 ने काटले 100 पूर्ण काटले केते रे 5 रे काटले
पांच के पाँच पाँच के पाँच छः सात आठ तीन तीस पाँच सौ तीस षोल पंचा अशी पाँच काटले कोड़े पुण चार काटले चार काट चार षोल चार पंचा कोड़े आईपर तो पाँच तीस पंदर छः के षाठी पाँच तीस पंदर छः षाठी ये है पाँच कोड़े तेना बारश ना है ना ना पाँच पाँच पंचा पचीस छः शहे शहे छः चार सौ तीस चार तीस बारश ये गला बारश ताने ये कते ऊपर रहिला तल हो गला बारश ताने एठी हबो केते बारश रे जदि चबीस दुईश चालीस हरबी दुईश चालीस हरले केते हबो बारश हरण दुईश चालीस देखिदेबा रुह बा दुई बारश हरण दुईश चालीस शून शून कटिगला दुईरे काटले बार दुईरे काटले षाठिए ना ना दुईरे काटले दुई सौ बार षाठिए षाठी है शहे कोड़े ये है के बार बार पंचा यटा हूँ पाँच हो गला ताने पाँच आठ पंचा हूँ चालीस चालीस युक्त तीन है चार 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 ये हरले के बारश तीन शह हरले चार ऊपर गुणला दस छः चालीस ताने चालीस चालीस अशी भी हो बारश ताने वन गुणन के बारश बाय अशी शून शून काटला शहे कोड़े बाय आठ है आठ काटले आठ के आठ आठ पंचा चालीस केते है पंदर है ना ना बुझेगा तो एटा गोटे उपाय कूड़ा जोटा मुझे देखेले बार आगे पुरुष गोटे पुरुष को महिला करदल तापर आठ जन पुरुष महिला संख्या रे खाली महिला रखिल तापर आम जो फर्मूला जानते से पकेल ना सीधा सर्टकट मेथड हूँ यही भाया जो क्वेश्चन थी महिला पुरुष मिसिकी थे कौन एक विभक्तक यहाँ हूँ द्वितीय पुरुष संख्या पुरुष संख्या द्वितीय थर जोटा दे मैंने ये जो आठ थर पुरुष लिखी यही जोटा हूँ प्रथम थर पुरुष संख्या पुरुष संख्या प्रथम थर जो बार ये लिखाई है अच्छा गुणन यटा हूँ केते दिन रे कार्य हो जो कोड़ेटा हूँ केते दिन रे कार्य से भाया युक्त महिला हूँ यहाँ द्वितीय थर जो महिला संख्या दिखाई है डिवाइडेड बाय मान हरण पंदर हूँ कौन प्रथम थर महिला गुणन कार्य मन रहा यटा भी पकईदे सेम फर्मूला जिते यही भाया मिसिकी थी सर्टकट्रे यहाँ सर्टकट फर्मूला यहाँ जोड़ा शिखेली आटा हूँ आउ गोटे फर्मूला मन रहा यहाँ हूँ मैंने आम कम सरलीकरण करा हूँ फर्मूला पक मन रहा तो ये आम कौन व्यावहारिक गणितर सबू अध्याय शेष कल आपण मानक सहयोग धन्यवाद।